A very good morning, children. Welcome to the psychology classroom. I hope you all are fine and everybody is fine at home. Children, as I always suggest in my each video, to work very hard. So in this also, I am just suggesting you to devote more and more time to your studies. So work very hard, and children, devote equal distribution to ईच सब्जेक्ट. हर एक सब्जेक्ट को आप इक्वली इम्पोर्टेंस देंगे और इक्वली आप उसको स्टडी करेंगे. द टॉपिक विच आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू टूडे इज अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ लॉन्ग टर्म मेमोरी. चिल्ड्रेन, आई डिस्कस विद यू already in the revision part that what is memory and what are the types of memory and what are the processes in memory. Today I am going to discuss with you the different types of long term memory. Children, as you know that what is memory? So memory is a mental process which provides the basis for all cognitive processes such as thinking, remembering, problem solving, imagination and decision making. After this, children, you also studied about that there are three ways through which you can say that there are three main components of memory. So first is encoding, yani putting information into memory, storage, which means holding the information into memory, and third is the retrieval. Retrieval means using the information whenever it is required. These are the three main components of memory system which you all know. Then we should study about the types of memory. So in that one you have studied that there are three types of memory. First is sensory memory, second is short term memory, and third is long term memory. Sensory memory is that part of memory where the information stored, which the information you gain from your sense organ. So that is the sensory memory. And in the sensory memory, if you give the attention, then the information goes to the short-term memory, STM. Now in the STM, if you had done the rehearsal, then it goes to the LTM. One important point here is, children, when the information goes from sensory memory to the short-term memory, if attention is not given, then it will be forgotten from there. Similarly, when the information goes to the short-term memory and if it is not rehearsed properly, so it will decay from there. And when you do the rehearsal can be of many kind. It can be, you can do the maintenance rehearsal, you can also do the elaborative rehearsal. After doing the rehearsal, you will be able to transmit the information from short-term memory to the long-term memory. And long-term memory, children, is that part of memory in which the information is retained for a longer period of time. एक बार अगर उसमें information चली जाती है, तो it will remain in the person's memory system for a longer period of time. ये memory का वो हिस्सा है जहाँ से in spite of any other cases, like अगर कोई injury हो रही है, कोई accident होता है, या कोई सीवियर इलनेस है, अगर ऐसा कुछ नहीं है तो अदरवाइज मेमोरी वहां से फॉरगॉटन
नहीं होती। इनके भी कुछ क्लासिफिकेशन है बच्चों, जैसे कि मेनली क्लासिफिकेशन जो है वो टलविन ने दिया था। टलविन इज अ नेम ऑफ साइकोलॉजिस्ट, ठीक है। टलविन ने कुछ मेमोरी, लॉन्ग टर्म मेमोरी के टाइप्स बताए थे, जिसको इन्होंने टू कैटेगरीज में डिवाइड किया था, डिक्लेरेटिव एंड प्रोसीजरल। डिक्लेरेटिव एंड प्रोसीजरल, जिसे हम नॉन डिक्लेरेटिव भी कहते हैं बच्चों। प्रोसीजरल जो मेमोरी होती है उसको नॉन डिक्लेरेटिव भी कहा जाता है। ओके बच्चों, क्या कहते हैं? नॉन डिक्लेरेटिव, क्योंकि ये प्रोसीजर से रिलेटेड है। दैट्स व्हाई इट इज नोन एज नॉन डिक्लेरेटिव। डिक्लेरेटिव मेमोरी नाम से पता चल रहा है, डिक्लेरेशन की बात हो रही है, तो इट इज दैट पार्ट ऑफ मेमोरी विच डील विद सम फैक्ट्स, नॉलेज एंड ऑल। सो डिक्लेरेटिव के भी टू पार्ट्स हैं बच्चों। व्हाट आर द टू पार्ट्स? इसके भी टू पार्ट्स होते हैं। वन इज एपिसोडिक एंड सेकेंड इज सिमेंटिक। ये दो पार्ट है, एपिसोडिक एंड सिमेंटिक। एपिसोडिक मेमोरी वो मेमोरी होती है दैट डील विद द मेमोरी ऑफ इवेंट्स। पर्सन के लाइफ में कुछ इवेंट्स होते हैं जो उसकी लाइफ का पार्ट होते हैं, दैट ऑल कम अंडर द एपिसोडिक मेमोरी। एपिसोडिक मेमोरी कंटेन बायोलॉजिकल बायोग्राफिकल डिटेल्स ऑफ अवर लाइफ। मेमोरी इज रिलेटिंग टू अवर पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंसेस कंस्टिट्यूट द एपिसोडिक मेमोरी, एंड इट इज फॉर दिस रीजन दैट इट कंटेंट आर जनरली इमोशनल इन नेचर। इसके जो कंटेंट होते हैं वो इमोशनल होते हैं नेचर में, क्योंकि ये लाइफ पर्सन के पर्सनल लाइफ इवेंट और एपिसोड से रिलेटेड होती है। ओके, फॉर एग्जाम्पल, हाउ डू यू फील व्हेन यू स्टूड फर्स्ट इन योर क्लास, और हाउ एंग्री वॉज योर फ्रेंड, व्हाट डिड ही से व्हेन यू डिड नॉट फुलफिल अ प्रॉमिस। If such incident did actually happen in your life, you perhaps will be able to answer these questions with reasonable accuracy. Although such experiences are hard to forget, yet it is equally true that many events take place continuously in our life and that we do not remember all of them. Besides, there are painful and unpleasant experiences which are not remembered in as much detail as pleasant life experiences. It was trying to say that person ki life mein bahut se experiences hote hain, kuch experiences pleasantful hote hain, kuch jo hote hain wo unpleasant hote hain. To jo pleasantful hote hain wo hame zyada remember hote hain in comparison to the अनप्लीजेंटफुल एक्सपीरियंस है। जो भी एक्सपीरियंसेस हैं, इवेंट्स हैं, पर्सन की होल बायोग्राफी कम अंडर द एपिसोडिक मेमोरी। नाउ व्हाट इज सिमेंटिक मेमोरी? सिमेंटिक मेमोरी डील विद द मेमोरी ऑफ फैक्ट्स, मीनिंग। मीनिंग है ना सिमेंटिक की, द वर्ड मीन्स द मीनिंग। So, it is the memory of general awareness and knowledge. Okay, you can say it is the memory of general awareness and knowledge. So, all concepts, ideas and rules of logic are stored in semantic memory. For example, it is because of semantic memory that we remember the meaning of, say, non-violence, or remember the equation like 2 plus 6 equal to 8, or the study code of New Delhi, or that the word elephant is misspelled,
अनलाइक एपिसोडिक मेमोरी, दिस काइंड ऑफ मेमोरी इज नॉट डेटेड, इसमें कोई डेट नहीं होता। जैसे एपिसोडिक मेमोरी का एक पर्टिकुलर डेट होता है, सिमेंटिक का कोई डेट नहीं होता, बट सिमेंटिक जैसे अब आपको ABCD लर्न है टू यू रिमेंबर द टेबल, सो ऑल दी थिंग्स आर द पार्ट ऑफ द सिमेंटिक। जिन भी चीजों को आपने समझ के स्टोर किया होगा, मीनिंग समझी होगी, तो सब आपकी सिमेंटिक का पार्ट है। सो सिंस द कंटेंट ऑफ सिमेंटिक मेमोरी रिलेट टू द फैक्ट्स एंड आइडिया ऑफ जनरल अवेयरनेस एंड नॉलेज, इट इज एफेक्ट न्यूट्रल एंड नॉट सक्सेप्टेबल टू फॉरगेटिंग। आप इसको भूल नहीं पाते हो। सो दीज टू आर द पार्ट्स ऑफ द declarative memory, and what is non-declarative? It is the procedural memory. Procedural memory children deal with the memory of action. ये जो memory है, ये action जहाँ पे जैसे आपकी life में बहुत सी ऐसी चीजें होंगी जिसमें action involved हुआ होगा, तो वो part जो है memory का वो procedural में आएगा, ठीक है? For example, riding a bicycle, riding a bike, or cooking, okay, swimming, dancing, anything which is which you have learned and which required the use of your bodily movement, so all come under the procedural memory. The procedural memory deals with the memory of action. Understood this one? इसके अलावा भी कुछ क्लासिफिकेशन हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी के, जो मैं अभी आप सभी से डिस्कस करने जा रही हूं। अदर टाइप्स ऑफ मेमोरी में सबसे पहला है फ्लैश बल्ब मेमोरी। द फर्स्ट वन इज द फ्लैश बल्ब मेमोरी। चिल्ड्रन, व्हाट यू अंडरस्टैंड बाय दिस नेम फ्लैश बल्ब, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वन? आपको क्या लगता है ये क्या है? फ्लैश बल्ब, फ्लैश बल्ब, ओके। सो दीज आर मेमोरीज ऑफ इवेंट्स दैट आर वेरी अराउजिंग और सरप्राइजिंग। मीन्स आपके लाइफ में बहुत से ऐसे मोमेंट हुए होंगे जो कि आपको बहुत सरप्राइज दिए होंगे, आश्चर्य आपको हुआ होगा, तो दैट ऑल कम अंडर द पार्ट ऑफ द फ्लैश बल्ब मेमोरी। जस्ट लाइक समटाइम कमिंग वेरी समटाइम कमिंग फर्स्ट इन द क्लास, यू हैव नॉट एक्सपेक्टेड दैट वन, इट इज जस्ट अनएक्सपेक्टेड थिंग हैपन विद यू, तो दैट पार्ट ऑफ मेमोरी कम अंडर द फ्लैश बल्ब। इट इज अ मेमोरी विच इज वेरी अराउजिंग एंड वेरी सरप्राइजिंग। दे सच मेमोरीज आर वेरी डिटेल, बहुत डिटेल में होती है। दे आर लाइक अ फोटो टेकन विद एन एडवांस मॉडल कैमरा, यू कैन पुश द बटन एंड आफ्टर 1 मिनट यू हैव अ रिक्रिएशन ऑफ द सीन। यू कैन लुक एट द फोटोग्राफ वेन एवर यू वॉन्ट, अ ट्रेमेंडस डिस्क्रिप्शन ऑफ द फ्लैश बल्ब मेमोरी। फ्लैश बल्ब मेमोरी को उस कैमरा से कंपेयर किया गया है जो कि एक मॉडल कैमरा होता है, जिससे शूट किए हुए पिक्चर्स आप मतलब इट जस्ट लाइक अ रिवाइंडिंग, मतलब वो ये वो मेमोरी के पार्ट है जिनको आपको जिससे ऐसा लगेगा कि वो ठीक आपके आंखों के सामने हो रहे हैं। They are just happening in front of your eyes, actually. So it is that memory. So you can look at the photograph whenever you want. Flashbulb memories are like images frozen in memory and try to tie to particular place, dates and time. Yes, children. जो फ्लैश बल्ब मेमोरी होती है, ये जो मेमोरी होती है एक तरह से आपके मेमोरी में फ्रोज हो जाती है, यानी फ्रोजन, यानी फ्रोजन मीन्स क्या, स्टिक हो जाना। तो
और वो अपने साथ साथ बाकी सारी चीजों को भी स्टिक कर लेती है, पर्टिकुलर टाइम, पर्टिकुलर डेट, पर्टिकुलर प्लेस. लाइक मेरे अभी मैं आपको ये टॉपिक डिस्कस कर रही हूँ एंड आई रिमेम्बर माई फ्लैशबल्ब मेमोरी व्हेन आई वॉज डूइंग अ पोस्ट ग्रेजुएशन इन साइकोलॉजी फ्रॉम BHU एंड इन द फर्स्ट सेमेस्टर आई गॉट द फर्स्ट रैंक. सो ऑल दैट मेमोरीज आर जस्ट लाइक अ पिक्चर विच इज कमिंग इन फ्रंट ऑफ माइंड and I am able to see it. And yes, it is frozen and it is tied to particular place where I was sitting. And at that time, a teacher came and announced this one, that Khushbu Agarwal is the one. So all these memories I remember. So understood children what I am trying to explain. Flashbulb इसी तरह similarly this is a part of my memory. Similarly there are some flashbulb memory of your which is very surprising, which is very arousing and it was frozen in your memory system and it is also related to the particular place, time and date. Perhaps people put in greater effort in the formation of these memories and highlighting detail might lead to deeper level of processing as well as offer more cues for retrieval. After this, the second memory which we are going to discuss about is, second is the autobiographical memory. Autobiographical yani the memories which are related to yourself. Okay, autobiographical. Autobiographical memory. So, these are personal memories. इन्हें हम पर्सनल मेमोरीज कहते हैं. दे आर नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड इवनली थ्रू आउट अवर लाइफ. सम पीरियड इन अवर लाइफ प्रोड्यूस मोर मेमोरीज देन अदर. फॉर इंस्टेंस नो मेमोरीज आर रिपोर्टेड पर्टेनिंग टू अर्ली चाइल्डहुड पर्टिकुलरली ड्यूरिंग द 4 to 5 ईयर. ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरी आपकी पर्सनल मेमोरी होती है बच्चों और ये वो मेमोरी है. जरूरी नहीं है कि आपको अपने लाइफ की सारी चीजें याद हो. ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपको सभी चीजें याद हो. कुछ पार्ट्स हमें याद होते हैं, कुछ पार्ट्स हमें नहीं याद होते. ठीक है, जैसे कि अर्ली चाइल्डहुड जल्दी रिमेम्बर नहीं होता लोगों को, लाइक 4 to 5 इयर्स वाला जो एज होता है, इसमें जब अगर कोई मेमोरी नहीं होती है, नहीं रिमेम्बर होती है, तो हम इसे चाइल्डहुड एमनीशिया कहते हैं. ठीक है, मेमोरी नहीं है. There is a dramatic increase in the frequency of memory just after early adulthood. ठीक है, that is in the 20s. Perhaps emotionally, novelty and importance of event contribute to it. During old age, means आपको सभी stages की बता रहे हैं कि जैसे infancy में, childhood में, early childhood में की memory बहुत strong नहीं रहती. उनके बाद जैसे लेटर चाइल्डहुड की मेमोरी स्ट्रॉन्ग रहती हैं, एडोलसेंस की रहती हैं, एडल्टहुड में आके और भी ज्यादा मेमोरीज बनने लगती हैं और आपकी मेमोरी सिस्टम स्ट्रॉन्ग हो जाती है. व्हेन यू गो इनटू द ओल्ड एज, अब मेमोरी में डिटोरिएशन होने लगता है. द मोर रिसेंट ऑफ इयर्स ऑफ लाइफ आर लाइकली टू बी वेल रिमेम्बर्ड. अभी की जो चीजें होती हैं वो पर्सन को याद रहती हैं, पहले की उतनी चीजें याद नहीं रहती. However, decline in memory will start around 30 years of age. 20s में, when you are in the 20s, memory को बहुत sharp माना गया है. And when you are around the 30 years of age, memory decline was started. So, I hope you are understanding. आगे बढ़ने से पहले एक quick revision लेंगे कि हम लोगों ने कौन कौन सी memory के types पढ़ लिए. Episodic memory, semantic, procedural, flashbulb and autobiographical. Next, implicit memory.
ये भी एक लॉन्ग टर्म मेमोरी के ही क्लासिफिकेशन में है, इम्प्लिसिट मेमोरी। ठीक है, इसमें क्या है, रीसेंट स्टडीज हैव इंडिकेटेड दैट मेनी ऑफ द मेमोरीज रिमेन आउटसाइड द कॉन्शियस अवेयरनेस ऑफ ए पर्सन। सो इम्प्लिसिट मेमोरी इज अ काइंड ऑफ मेमोरी दैट अ पर्सन इज नॉट अवेयर ऑफ। बहुत सी ऐसी मेमोरीज बेटा आप लोग के हो सकता है मेमोरी सिस्टम में हो नहीं, पर आपके कॉन्शियसनेस में नहीं होती, यानी आप उसे याद आपको नहीं रहता। जैसे बचपन में बहुत सी चीजें ऐसी हुई होंगी आपको कुछ स्टेज ऑफ लाइफ के बाद याद होगा, बट अभी याद नहीं होगा। तो वो सारी मेमोरी जिसके बारे में आप अवेयर नहीं रहते हो, दैट कम अंडर द इम्प्लिसिट मेमोरी। बहुत सी ऐसी मेमोरी होती है जो पेरेंट्स बताते हैं बच्चों को, तुमने ऐसा किया था, तुम ऐसे करते थे, ठीक है, तो वो मेमोरी आपकी क्या है, इम्प्लिसिट मेमोरी, जो आपके कॉन्शियसनेस में नहीं है। इट इज अ मेमोरी दैट इज रिट्राइव्ड ऑटोमेटिकली। अच्छा, वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट द इम्प्लिसिट मेमोरी इज दैट एक तो ये आपकी कॉन्शियसनेस में नहीं रहती या आप इसके बारे में अवेयर नहीं होते हो, बट ये कभी भी ऑटोमेटिकली रिट्राइव हो जाती है। सडनली आपको याद आ जाता, अच्छा मैं तो ऐसा करता था, या मैं ऐसा थी, मैं वहां गई थी, ठीक है, तो इट इज रिट्राइव्ड ऑटोमेटिकली। वन इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल ऑफ इम्प्लिसिट मेमोरी कम फ्रॉम द एक्सपीरियंस ऑफ टाइपिंग। इफ समवन नोज टाइपिंग, ही और शी ऑल्सो नो द पर्टिकुलर लेटर्स ऑन द कीबोर्ड, बट मेनी टाइपिस्ट कैन नॉट करेक्टली लेबल ब्लैंक कीज इन अ ड्रॉइंग ऑफ ए कीबोर्ड। इम्प्लिसिट मेमोरी लाई आउटसाइड द बाउंड्रीज ऑफ अवेयरनेस, इन अदर वर्ड वी आर नॉट कॉन्शियस ऑफ द फैक्ट that a memory or record of a given experience exists. Nevertheless, implicit memory do influence our behavior. This kind of memory was found in patients suffering from brain injuries. They were presented in a list of common words. A few minutes later, the patient was asked to recall words from the list. No memory was shown for the words. However, if he or she was prompted to say a word that began with these letters and two letters are given, the patient was able to recall words. Implicit memories are also observed in people with normal memories. ये दोनों cases की बात हो रहा है कि जिनमें brain injury होती है उनमें ये memory देखने को मिलती है, but normal लोगों में भी आप ये देखने को आपको मिल जाएंगी। Usually जिनको कोई प्रॉब्लम होती है ब्रेन से रिलेटेड, मेमोरी से रिलेटेड, उनमें वो क्लियरली विजिबल होता है। सो आई होप दिस टाइप ऑफ मेमोरी इज ऑल्सो क्लियर टू यू, इम्प्लिसिट मेमोरी। नाउ वी विल मूव टूवर्ड द नेक्स्ट टाइप ऑफ मेमोरी विच इज द आई विटनेस मेमोरी। लेट अस स्टडी अबाउट आई विटनेस मेमोरी। वो उनके आईज में कैप्चर हो जाती है, ठीक है। सिमिलरली आई विटनेस मेमोरी भी वही मेमोरी है जो आपके मेमोरी सिस्टम में कैप्चर हुई रहती है। आई विटनेसेस वर्ड यूजली यूज्ड इन द कोर्ट एंड द क्रिमिनल्स केसेस में ये यूज होता है, आई विटनेसेस को बुलाइए। सो कोर्ट प्रोसीजर फॉलोड इन क्रिमिनल ट्रायल्स use the testimony given by the eyewitness of the offense. It is considered to be the most reliable evidence for and against the accused. Some experiment carried out by Loftus and her colleague during the mid-70s showed that eyewitness memory is susceptible to many flaws. Kuch iske flaws bhi aaye, kuch demerits bhi logon ne kaha eyewitness memory ka.
बेसिकली इस पे जो स्टडी की गई थी वो लॉफ्टस ने किया था. लॉफ्टस इज अ नेम ऑफ साइकोलॉजिस्ट. ठीक है, लॉफ्टस की स्टडी है. जैसे लॉफ्टस ने किया क्या ये हम लोग डिस्कस करते हैं. अ फिल्म क्लिपिंग ऑफ एन इवेंट जैसे कि कार एक्सीडेंट की है वो शोन टू द पार्टिसिपेंट्स. पार्टिसिपेंट्स यानी कुछ सब्जेक्ट लिए और उनको एक क्लिप दिखाई दी. फिल्म शॉर्ट फिल्म क्लिप थी और उसमें कार एक्सीडेंट की क्लिप थी वो. दिस वॉज फॉलोड बाई सम क्वेश्चन विच इंटरफेयर विद इनकोडिंग ऑफ द इवेंट. वन ऑफ द क्वेश्चन वॉज हाउ फास्ट वर द कार्स गोइंग वेन दे स्मैश्ड इनटू ईच अदर. कितनी तेजी से कार जा रही थी जब वो एक दूसरे से स्मैश्ड कर रहे थे. इन अनदर क्वेश्चन द वर्ब स्मैश्ड वॉज रिप्लेस विद द वर्ब कॉन्टैक्टेड. Those who were asked the first question estimated the speed of the car as 40.8. Okay. First question में smashed word था. Second question भी वही था but उसके verb को change कर दिया contact. तो पहले में उन्होंने 40.8 की speed बताई. ठीक है 40.8. And those who were asked the second question उन्होंने स्पीड बताई 31.8. यानी आप देख सकते हो स्पीड स्मैश्ड वर्ड और कॉन्टैक्ट वर्ड चेंज करने से स्पीड में भी चेंज आया. क्लियरली द नेचर ऑफ लीडिंग क्वेश्चन चेंज द मेमोरी. इनफैक्ट द इनकोडिंग ऑफ द इवेंट वॉज ओवर रिटन बाई मिसलीडिंग क्वेश्चन. सम ऑफ दीज एरर आर ऑल्सो कमिटेड बिकॉज ऑफ इफेक्टिव नेचर ऑफ द इवेंट इटसेल्फ. सो बेसिकली लॉफ्टस ने ये कहा कि आई विटनेस मेमोरी अच्छी बात है बट अगर हम किस तरीके से इन विच पैटर्न ऑफ क्वेश्चन वी वर आस्किंग इट टोटली डिफाइन द पर्सन्स परसेप्शन एंड द मेमोरी हाउ दे हैव इनकोडेड. ठीक है तो देख सकते हैं आप कि वो चेंज हो गया. द नेक्स्ट टाइप ऑफ मेमोरी इज विच वी हैव टू डिस्कस अबाउट आई विटनेस मेमोरी. आपको समझ में आया बच्चों? आई विटनेस मेमोरी वो मेमोरी होती है जिसमें कोई इंसिडेंट आपके लाइफ में हुई या किसी और के आपने उसे देखा और वो आपके मेमोरी में स्टोर हो रही. तो दैट कम अंडर द आई विटनेस. द लास्ट वन इज द मेमोरी क्लासिफिकेशन इज द फॉल्स मेमोरी. फॉल्स मेमोरी ये क्या है? एन इंटरेस्टिंग फेनोमेना कॉल्ड फॉल्स मेमोरी कैन बी इंड्यूस्ड बाय पावरफुल इमेजिनेशन ऑफ इवेंट्स दैट डिड नॉट टेक प्लेस एट ऑल. ओके ये वो मेमोरी होती है जिसमें इवेंट हुआ ही नहीं है और आप उसको इमेजिन कर रहे हो. तो ये आपके मेमोरी का वो हिस्सा है जिसमें कोई भी चीजें हुई नहीं है और आप उन्हें इमेजिन कर रहे हो. इट विल बी द पार्ट ऑफ योर फॉल्स मेमोरी. नाम ही है फॉल्स यानी गलत है. ओके सो चिल्ड्रन फॉल्स मेमोरी वो मेमोरी होती है जो एक्चुअल में पर्सन के लाइफ में नहीं होती बट पर्सन उसको इमेजिनेशन के थ्रू अपने मेमोरी का हिस्सा बना लेता है. बहुत सी ऐसी चीजें होती है आपकी लाइफ में नहीं होती बट आप उसको इमेजिन करते हो एंड दैट बिकम अ पार्ट ऑफ योर मेमोरी सिस्टम. इस पे भी लॉफ्टस ने स्टडी किया था और भी दो लोग थे गैरी एंड मनी. ये भी साइकोलॉजिस्ट के नेम है. इन लोगों ने भी स्टडी किया था इस पे और उन्होंने कुछ पार्टिसिपेंट्स लिए जिनको वो पिक्चर्स कुछ दिखाए और पूछे गए क्या ये आपके मेमोरी का पार्ट है. उन्होंने कहा कि नहीं. फिर कुछ दिन बाद उन्हें फिर बुलाया गया सेकेंड फेज में. फिर से उन्हें वो पिक्चर दिखाया गया और बोला कि आप इसे इमेजिन करिए कि इट विल बी अ पार्ट ऑफ योर मेमोरी. फिर दे हैड इमेजिन इट एंड व्हेन द थर्ड फेज केम दे अगेन शो देम द पिक्चर एंड आस्क देम दैट एदर इट इज अ पार्ट ऑफ योर मेमोरी. सो दे सेड दैट यस इन दिस वे वी यूज टू प्ले इन अवर चाइल्डहुड. सो यस इट इज अ पार्ट ऑफ अवर मेमोरी. So, it is just a creating a false memory.
So I hope children you understand about the different classification of long term memory. A quick revision of everyone, whatever the things you have discussed: episodic memory, semantic and procedural. Episodic and semantic is known as declarative. Procedural is known as non-declarative. You discuss about the eyewitness memory, false memory, autobiographical memory, implicit memory, and one more thing, flashbulb memory. I hope you understand the topic. Still, if you have any doubt, you ask in the classroom, children. Thank you so much for carefully observing this video.